बरसात आने से पहले मुन्ना अपने कबूतरों का घर ठीक कर रहा था। तभी अचानक आसमान में एक बड़ी सी चील एरोप्लेन से टकरा जाती है और मुन्ना के आंगन में गिर जाती है। मुन्ना उसे उठाता है और उसके टूटे हुए पंख में दवाई लगाता है और उसकी देखभाल करता है। फिर कुछ दिनों बाद चील ठीक होकर चला जाता है। लेकिन एक दिन जब मुन्ना एरोप्लेन से अपनी दादी के घर जा रहा होता है, तब उसका प्लेन गर्मी के कारण जलने लग जाता है। सभी लोग अपनी जान बचाने के लिए पैराशूट पहनकर कूदने लगते हैं। मुन्ना के पास पैराशूट नहीं होने के कारण मदद के लिए रोने लगता है। तभी वह बड़ा चील मुन्ना की आवाज सुनकर आता है और मुन्ना को बचाकर बाहर ले आता है। फिर मुन्ना रोने लगता है क्योंकि लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।